lots of controversy over the that you are arranging the tea party in COVID situation. What will you say? My greetings. My greetings to the people of the state on this great occasion. Honorable President yesterday rendered a historic speech. I have tweeted the speech. If you go through that, you will find out India is on the rise. India is bound to become Vishwa Guru. We are authentic federal unity. Center and states are the two wheels of governance expected to be in unison. The latest education policy would help us unleash the talent potential of our young people. We will no longer be tied to a system that was keeping us behind. On every front, our citizens have performed remarkably. Our state has been suffering for last 1 year because of Amphan, fury of nature, because of COVID pandemic that has impacted the entire humanity, and we are doing our very best under very difficult circumstances. It is not easy for anyone to take care of a situation when virtually roof is falling on the entire world. I congratulate our COVID warriors. I congratulate both the center and the state for working in unison to ensure that our people get free ration, they are taken care of. But every day, it is beyond us, COVID deaths are rising. Our test is increasing. The Honorable Chief Secretary will bear out. Everything is being done to put it on incremental trajectory. That is something which is happening. But the real soldier, the real warrior of this battle against COVID is the citizen. We must, under all situations, follow social distancing, follow the protocol. We must engage in hand-holding. And we fought for the freedom. For what? We fought for the freedom because we want to have authentic democracy. A democracy in which voter is the king. A democracy in which voter has complete right, without fear, without consequences, to exercise right of franchise. I appeal to everyone, let us generate a climate that we give an example to the entire country that elections in the state of West Bengal are most authentic, genuine, free from any kind of violence. I've been trying for it right from day one, and I can assure you this will happen. This is bound to happen. This is my constitutional obligation. I am working harmoniously with everyone concerned to ensure that democratic fabric is not tainted. It is not strained. It is kept sublime. Aur ye mera daitva hai. Ye mera kaam hai. Ye meri oath hai. कि मैं हर व्यक्ति को ये कह पाऊं कि आपका मत आपका है, आप डेमोक्रेसी के सबसे जबरदस्त पिलर हैं, आप ही हैं जो तय करेंगे डेमोक्रेसी कितना सांस लेगी, कि
कितना मजबूती से सांस लेगी, कितनी मजबूत व्यवस्था रहेगी। आज के दिन हमें याद करना चाहिए उन शहीदों को, उन्होंने अपना खून बहाया है। दे गेव देयर वेरी बेस्ट। जब सेलुलर जेल में गया, मार्च में भी गया, वहाँ पर नेताजी बोस ने आज़ादी के पहले तिरंगा लहराया था। उस तिरंगे के सामने खड़े होकर मैंने सल्यूट ही नहीं दी, एक संकल्प भी लिया कि उन्होंने जो कुछ किया है, जो कुर्बानी की है, पश्चिम बंगाल के सबसे ज़्यादा कैदी सेलुलर जेल में थे, यह संकेत देता है कि हम फ्रीडम को कितना वैल्यू करते हैं, हम फ्रीडम को कितनी अहमियत देते हैं, हम फ्रीडम के लिए कितना मर मिट सकते हैं। मैं हर नागरिक को कहूँगा, फ्रीडम कांट बी बार्गेन्ड, फ्रीडम कांट बी डाइल्यूटेड। आज के दिन हमें संकल्प लेना चाहिए, जो भी ताकतें हमारी डेमोक्रेसी को कमज़ोर करती हैं, उस डेमोक्रेटिक फैब्रिक के अंदर कुछ ब्लैक स्पॉट लगाती हैं, हमें मन टटोलना चाहिए, संकल्प लेना चाहिए और हमारे फ्रीडम फाइटर्स को याद कर संकल्प लेना चाहिए। वी विल मेक आवर डेमोक्रेसी फ्लरिश। प्रशासन और शासन का महत्वपूर्ण अंग है सरकारी अधिकारी। सरकारी अधिकारी की बहुत बड़ी भूमिका होती है। सरकारी अधिकारी हर चीज के अंदर अभिन्न अंग है। मेरा अथक प्रयास रहा है, मैं बार बार उनको कहता रहा हूं, और ये क्रिटिसिज्म नहीं, मेरा सकारात्मक सुझाव है। दे आर एक्सपेक्टेड टू मेंटेन अ कॉन्डक्ट, दैट कॉन्डक्ट इज यू आर पब्लिक सर्वेंट, पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी, वर्क अकॉर्डिंग टू लॉ, नेवर गो बियॉन्ड योर लिमिटेशंस, वॉट एवर। और ये मेरे पर भी लागू होता है, माननीय मुख्यमंत्री पर भी लागू होता है। आपने एक प्रश्न किया, इस प्रकार के प्रश्न आज के दिन नहीं होने चाहिए। मुख्यमंत्री जी से मेरी बात हुई है, मुख्यमंत्री जी का सकारात्मक सुझाव था। उन्होंने कहा राज्यपाल महोदय अपने को कार्यक्रम सीमित करना चाहिए, मैंने उसको अति सीमित किया है। उनके मार्गदर्शन के अनुसार राजभवन में एटोम में मैंने संख्या में काफी कमी की है। पहली बार वो व्यवस्था की है जिसको आप करीब करीब श्रेष्ठतम कह सकते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ जो इनवाइटीज हैं उनका मूवमेंट नहीं होगा। तो आपका ये मानना कि मुख्यमंत्री और राज्यपाल दो तरफ जा रहे हैं, इस बात को आप अपने मन से निकाल दीजिए। मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण शब्द राज्य के निर्वाचित मुख्यमंत्री का है, वो भी अपने दायरे में रहकर काम करती है, मैं भी करता हूं। उनका उत्तरदायित्व तो एक तरीके का है, संविधान के अनुरूप काम करें। मेरा उत्तरदायित्व तो है, मैं संविधान की रक्षा करूं, प्रोटेक्ट करूं और जनता की सेवा करूं। फिर मैं आप सबको शुभकामनाएं देता हूं। बट कॉन्फ्लिक्ट समटाइम्स क्रीप इन योर रिलेशंस, कॉन्फ्लिक्ट समटाइम्स क्रीप इन योर